नमस्कार दोस्तों, ये मौसम है बदलाव का, समय का परिवर्तन हो रहा है। ऐसे समय में सभी को सर्दी जुखाम बुखार, गला खराब हो जाना या नाक से पानी बहने की शिकायत होने लगती है। ऐसे में आप घबराए नहीं, किसी भी नज़दीकी होम्योपैथिक चिकित्सक से मिलें। वायरल बीमारियों पर होम्योपैथिक दवाइयाँ बहुत बेहतर कार्य करती हैं। अगर आपको सूखी खांसी आ रही है तो आप ब्रायनिया अल्बा ले सकते हैं। खांसी के साथ उल्टी हो रही है तो इपिकैक ले सकते हैं। अगर बहुत ज़्यादा बार्किंग कफ है, बहुत ज़्यादा ड्राई कफ हो रहा है तो ड्रोसेरा है। इसी तरीके से सर्दी खांसी जुकाम के लिए होम्योपैथी में बहुत अच्छी अच्छी दवाइयाँ हैं। एलियम सिपा है, पल्सेटिला है, देन बेलाडोना है, हिपासल्फ है, मर्कसॉल है। जैसा सर्दी खांसी बुखार की परेशानी है उसके आधार पर डॉक्टर लोग, होम्योपैथिक डॉक्टर जो है वो लक्षणों के आधार पर इन दवाइयों का चयन करता है। आप स्वयं से दवाई लेने का प्रयास न करें, खुद डॉक्टरी नहीं करें। आप होम्योपैथिक डॉक्टर के पास जाएं, बहुत आसानी से आपकी ये परेशानी खत्म हो सकती है। बहुत ज़्यादा डरने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आवश्यकता है सावधान रहने की। ऐसे लोग जिनको बार बार मौसम बदलने पर गले की परेशानी हो जाती है या सर्दी जुकाम हो जाता है या सोर थ्रोट की शिकायत होती है, उनको मैं सलाह दूंगा कि आप थोड़े समय तक लगातार होम्योपैथिक दवाइयों का सेवन करें। इससे आपको बार बार सर्दी जुकाम बुखार होने से राहत मिल जाएगी, छुटकारा मिल जाएगा। होम्योपैथिक दवाइयाँ न केवल एलर्जिक बीमारियों को कम करती हैं बल्कि रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ा देती हैं। आपके शरीर में इम्यूनिटी बढ़ जाएगी, जिससे आप बार बार बीमार नहीं होंगे। तो होम्योपैथी पे भरोसा रखिए, विश्वास करिए और होम्योपैथिक दवाइयों का सेवन करिए। इनका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है। इन दवाइयों को लेने से आप पूरी तरह से स्वस्थ हो सकते हैं। सो प्लीज टेक होम्योपैथी फॉर योर बूस्टिंग ऑफ इम्यूनिटी। थैंक यू।